गुड मॉर्निंग गाइस। वाह, ये देखो कितने सारे गाड़ी है। रहा व्हाइट कलर का ट्रैक्टर, ये देखो डबल डेकर बस, ये छोटा डंपर, ये जीसीबी, ये देखो ट्रेन। वाह, ये रहा एरोप्लेन। कितने सारे टॉयस है आज। ये सबको हम लोगों को इधर ये रास्ते से नीचे गिराना है। ये देखो सीधा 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 यहाँ पर नीचे ये रहा स्पोर्ट्स कार। ओ माय गॉड, कितने सारे यहाँ पर एनिमल्स भी है, काऊ, घर। चलो फटाफट से एक एक गाड़ी को ऊपर से गिराते हैं। चलो एक दो, कितने सारे टॉयज पहले से गिरा देते हैं। डबल डेकर बस में छोड़ दिया। अरे रे रे रे, कहाँ गिर चला गया यार, टेढ़ा गिर गया ये। ओ नो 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 नो, इसको खड़ा कर देते हैं, इसको वापस से गिराते, इसको रख देते हैं यहाँ पर और देखते हैं हमारे पास क्या है। वापस से इसको गिराते। अरे रे वाह, कितना मस्त गिर गया ये वापस। और देखते हैं इसको भी गिरा देते। ये गया जिसी। अरे रे रे रे, तो गिर गया, उल्टा गिर गया ये। और डंपर को भी चलो लेके चलते हैं, टैंकर को। ये गया। ओ नो नो नो, ये भी साइड में चला गया। अरे रे रे रे। और क्या है ये देखो, वाह छोटा डंपर। ये अरे ये भी साइड में चला गया। अरे रे रे रे। अभी जीसीबी, वाह इसको भी छोड़ते हैं हम लोग सीधा। ये देखो कितना स्लो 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 जा रहा है। ये गया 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 गया। अरे रे रे, अरे ये भी गिर गया बाइक के ऊपर। और क्या है, ये रहा ट्रेन। वाह, इसको भी छोड़ते। अरे कितना स्पीड में गया, ट्रेन के पास चला गया ये तो। वाह, ये देखो एरोप्लेन। चलो इसको भी छोड़ देते हैं हम लोग धीरे धीरे। ये गया डबल डेकर बस के पास। अरे कितने सारे गाड़ियाँ हम लोग गिरा दिए इसको। ये देखो टैंकर को सीधा खड़ा कर देते। ये जीसीबी, इसको भी सीधा खड़ा करते हैं। और क्या है, ये प्लेन, इसको भी सीधा रख देते हैं। और क्या, ये देखो जीसीबी, इसको भी सीधा खड़ा कर देते हैं। और ये हमारा डबल डेकर बस। ये ट्रेन गिर गया ट्रेन के पास, इसको रख देते। आज के लिए इतना ही, बाय।